क्या आपको पता है डीजल इंजन का आविष्कार रुडोल्फ डीजल ने किया था? लेकिन हैरानी की बात यह है कि 1913 में रुडोल्फ डीजल ने सुसाइड कर लिया था। और सुसाइड का रीजन जानकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। रुडोल्फ डीजल को ये लगता था कि जो डीजल इंजन का आविष्कार किया है वो बेकार है, फिजूल है, वो कभी काम नहीं आने वाला। सिर्फ इसी वजह से उन्होंने सुसाइड कर लिया था। उन्होंने बहुत जल्दी हार मान लिया था। अब 2018 की रिपोर्ट सुनिए। 2018 की रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया के 60% गाड़ियों में डीजल इंजन ही लगा हुआ है। इसलिए कहते हैं जल्दी हार नहीं माननी चाहिए। कब किसका किस्मत बदल जाए कोई नहीं जानता। ऐसे ही और वीडियोस के लिए लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब करें।